नमस्कार मुंबई आपले स्वारगेट डेपो बलात्कारातील आरोपी दत्तात्रय गाडे याला फाशी द्यावी या मागणीसाठी मुंबई काँग्रेसने दिंडोशी विधानसभेवर लांग मार्च काढला आणि सरकारच्या विरोधात घोषणाबाजी करण्यात आली मुंबई काँग्रेसचे सरचिटणीस जयकांत शुक्ला यांच्या नेतृत्वाखाली काढण्यात आलेल्या या मोर्चात काँग्रेसच्या अनेक कार्यकर्त्यांचा समावेश होता सर्वांच्या हातात घटनेच्या विरोधात घोषणा देणारे फलक होते जयकांत शुक्ला यांनी या घटनेचा तीव्र शब्दात निषेध करत हा खटला जलदगती न्यायालयात चालविण्याची मागणी केली मोर्चा निकाला हुआ, उसका उद्देश काय उद्देश कि एक बहन को किसी आदमी ने बहला फुसवा करके एस में डिपो में पड़ी हुई सड़ी घूमी हुई एसी सी बस थी उसका उसके अंदर लेके गया बहला करके और वहाँ पे उस पर बलात्कार किया बलात्कार करने के बाद उसके बाद भी अपने गृह राज्य मंत्री बोलते हैं कि उसने चिल्लाया नहीं हो सकता है कि बलात्कार हुआ है कि नहीं ये संशय की बात है इतने निर्लज्ज ढंग से किसी भी माँ बहन के बारे में ऐसा बोलना हमने कई संस्कार नहीं है तो इसलिए या तो राज्य मंत्री ने इस्तीफा देना चाहिए और देवेंद्र फडणवीस जी ने जो अपनी बात कही है उस पर हमें भरोसा नहीं और हम ये चाहते हैं आपने फास्ट ट्रैक जो किया है वो फास्ट ट्रैक फास्ट ट्रैक होगा कि नहीं ये हमको संख्या है आप अगर केस टाइट नहीं बनाएंगे तो आप उसको सुरक्षा सुरक्षा कवच ले रहे ये हमारा उद्योग का आरोप है और ये मैदान में हम सब सबको बताना है कि कांग्रेस मैदान में है सुरक्षा के लिए तिखा दो, तिखा दो। और... आपल्या मुंबई बचत आम चॅनल ला सबस्क्राईब करा आणि बेल लायकन दाबायला विसरू नका